advokat lah hanya untuk bodoh lagi bodoh kan bodoh bodoh से जितना फालतू नहीं है ना और पढ़ने का आवे भाई हमें पकड़ मैं 3 फुट छोड़ रहा अच्छा लगा उधर पीछे रिकॉर्डिंग में अच्छा कोई बात नहीं वो मैं चौखट बताओ क्या मुझे भाई आओ सीढ़ी बनाना इधर हैं सीढ़ी सीढ़ी लीजिए हाँ हाँ हो जाएगा खा जाओ हाँ ठीक है लड़वा कपड़ा दिखाई लड़वा कौन लो काला स्कूटी से क्या करना है हाँ ठीक है ऑटो लेके जाओ हाँ लो लो